ये देखिए इसमें वर्किंग जैकेट आ रही है, ठीक है। और ये आपको दिखा रहा है, ये वर्किंग जैकेट है। देखिए सिम जैकेट के बेशुमार पार्ट हमारे मोबाइल के अंदर आते हैं। आपने डायग्नोज कैसे करना है ये आपको बताऊँगा सबसे पहले। और इसका ब्लॉक डायग्राम मैंने बना दिया। अभी ये आपको देखिए, आप इसको अच्छी तरह समझ लेंगे तो सिम को फॉल्ट निकालना आपके लिए बेहद आसान है। देखिए जब हमारे पास सेट आता है रिपेयरिंग के लिए तो कस्टमर हमें कहता है कि देखें जी इसके अंदर सिग्नल नहीं आ रहे हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहले काम आपने क्या करना है कि देखिए यहाँ पे देखिए कि सिम इंसर्ट है नहीं है, ठीक है। जो हमारी सिम इंसर्ट नहीं होगी तो वहाँ पे देखिए सिग्नल नहीं आएंगे और क्रॉस का निशान आ जाएगा। सबसे पहले तो आप इसको ये देख लें। उसके बाद देख लें आपने IMEI नंबर इसके चेक करना है, हमारे IMEI नंबर ओके है कि नहीं है। स्टार है 006 है, ठीक है। ये करके आप इसके IMEI नंबर चेक करना है, ठीक है जी। IMEI नंबर हमारे ओके और फेक नहीं होने चाहिए, ठीक है जी। तो फेक नहीं होने चाहिए हमारे IMEI नंबर ओके है, ठीक है। उसके बाद अच्छा बात कर इसके अंदर नल का मैसेज भी आता है। देखिए जब आप इसको करते हैं, जब मशीन डिटेक्ट नहीं हो रही है होती तो वो IMEI नंबर नल हो जाते हैं, जीरो हो जाते हैं, कोई शोर नहीं हो रहे। तो इसी कंडीशन में हमारे को फॉल्ट आता है। दूसरा फॉल्ट आता है देखिए हमारी जो सिम ट्रे होती है उसके अंदर भी इशू आ जाता है, क्योंकि सिम प्रॉपर डिटेक्ट नहीं होती। ना डिटेक्ट होने से क्या होता है कि ये फॉल्ट भी हमारे उसके अंदर आ जाता है। उसके बाद नहीं नल जब होती है ना हमारी सिम तो देखिए उसके IMEI नंबर उड़ जाते हैं। जब IMEI नंबर उड़ते हैं तो देखिए सिम डिटेक्ट भी नहीं होती, ना ही सिग्नल आएंगे और ना ही सिम डिटेक्ट होगी, ठीक है। और ये देखिए ये हमारे इंटरनेशनल नंबर है और ये आपको हर एक ही कोड है, ये यूनिवर्सल कोड है, स्टार है 06#, ये हमारा यूनिवर्सल कोड है, हर मोबाइल के ऊपर ये अप्लाई होता है। और इससे देखिए IMEI नंबर हम चेक कर लेते हैं। ये नंबर वो है कि जैसे आप गाड़ी के CC नंबर देख लें, ठीक है जी। और ये पैच भी होते हैं, जब ये पैच हो जाए तो देखिए हमारे साथ अनऑफिशियल हो जाता है। इसकी देखिए हमको सिक्योरिटी डिस्टर्ब हो जाती है, कस्टम हो जाता है। और इसको पैच करना भी जुर्म है। अगर आप इसको पैच करेंगे इंटरनेशनल भी और पाकिस्तान में भी ये जुर्म है, ठीक है। और अगर ख़राब हो जाए तो देखिए इसको फर्स्ट करें, इसका ओरिजिनल IMEI नंबर नल हो गया तो इसको तो रिपेयर करेंगे। तो रिपेयर देखिए उसके क्या फॉल्ट आते हैं, ये देखिए एक तो हमारे मॉडल IC के अंदर फॉल्ट आता है, बेशुमार फॉल्ट आता है मॉडल IC के अंदर। जो हमारा नेटवर्क का रेडियो फ्रिक्वेंसी IC है इनके अंदर फॉल्ट आते हैं कि जिसकी वजह से हमारे IMEI नंबर नल हो जाते हैं, प्रोसेसर से आते हैं, ठीक है जी। और ये फिर हम उसको रिपेयर करते हैं, बात करें सॉफ्टवेयर से भी रिपेयर करना हमें पड़ जाता है, ठीक है। IMEI नंबर आप उसके बाद चेक कर लें। देखिए 14 अंक का नंबर होता है ये, ठीक है जी। और ओरिजिनल नंबर होना चाहिए। देखिए इसे हम करते हैं BBS ऐप से, जो आजकल हमारे PGA की वेबसाइट BBS ऐप है, इस पर कर लेते हैं कंप्लाइंट है या नॉन कंप्लाइंट है। अगर नॉन कंप्लाइंट है तो देखिए सिम हमारी डिटेक्ट होगी लेकिन सिग्नल नहीं आएंगे, तो इससे हमें पता चल जाता है कि ये हमारे IMEI नंबर होते हैं। फिर उसके बाद आ जाए आपने सिम कार्ड मैनेजर के अंदर चले जाना, ठीक है। सिम कार्ड मैनेजर के अंदर आप चले जाना, सेटिंग के अंदर चले जाए। सेटिंग के अंदर सिम कार्ड मैनेजर होगा, ये देखिए आप सिम कार्ड मैनेजर के अंदर जाए और देखें कि हमारी सिम नो सिम है कि सिम इंसर्ट हो रही है। बाद में ऐसा होता है कि ये हाफ दे रही होती है, हाफ शो कर रही होती है, तो देखिए इसका भी बात होता है। ये देखें वो हमारे नेटवर्क का इशू होता है। और ये देखें सिम मेरी डिटेक्ट हो रही है, और देखिए सिम डिटेक्ट ना हो रही है तो उसके बेशुमार रीजन होते हैं, ठीक है। बात ऐसा होता है कि वाटर डैमेज की वजह से भी हमारे को ट्रैक डैमेज हो जाता है, तो हमारी सिम है वो इंसर्ट कर रही होती है। और फिर बाज़ कंडीशन के अंदर ऐसा होता है कि कस्टमर हमारा जो है ज़बरदस्ती सिम इंसर्ट की और वो डैमेज होगी, उसकी वो जो है ट्रे डैमेज होगी, उसने ज़बरदस्ती निकाली है तो देखिए उसके पिन में भी डैमेज होगी। जब पिनें डैमेज हो जाएंगी तो देखिए फिर आपने कैसे फॉल्ट करना है। और दूसरा ये है कि देखिए अगर हमारी सिम ट्रे कंपैटिबल भी नहीं है तो तब भी हमारा ये इशू आएगा, क्योंकि बेशुमार फॉल्ट हमारे पास होते हैं। तो देखिए ये देखते हैं, अब ये देखिए इसके अंदर ये सिम जैकेट आप देखें डबल सिम जैकेट है, तो ये 6 फिंगर के हमारे हर सिम की 6 फिंगर होंगी, चाहे हमारे कीपैड के फ़ोन हो, चाहे हमारे एंड्रॉयड हो, चाहे हमारे आईफोन हो, कोई भी सिम होगी 6 फिंगर की होगी। उसके अंदर आगे ये हमारी 1 पिन की है और ये हमारी दूसरी पिन है, और ये हमारी कार्ड स्लॉट है, ठीक है। सिम कार्ड ऐसी कार्ड है, देखिए इसको नहीं हम वो करेंगे क्यों,
उसके अंदर फॉल्ट भी ज़्यादा नहीं आती, सबसे ज़्यादा फॉल्ट हमारे सिम वाला सिम सिम है। के आते हैं। ठीक है, उसको आप कैसे डायग्नोस करेंगे, पहले तो आप अपने सेट से इसको डायग्नोस कर लें। ठीक है, सिम ट्रे को चेंज करके देख लें, सिम डिटेक्ट होनी चाहिए आपकी, सिग्नल आए ना आए वो चला इशू है, सिम आपकी डिटेक्ट होनी चाहिए, आपके IMEI नंबर ओके होने चाहिए, ओरिजिनल होने चाहिए, फेक नहीं होने चाहिए, चेंज नहीं होनी चाहिए। ठीक है जी, नल नहीं होने चाहिए। तो ये चीज़ें आप सबसे पहले फिर उसके बाद आ जाए, फिर हम हार्डवेयर चेक करते हैं। देखिए, जब हमने बगैर खोले हुए सारा कुछ चेक कर लिया तो देखिए फिर हम हार्डवेयर की चेक करते हैं। हार्डवेयर में हम फिर हम क्या करेंगे, ठीक है। हार्डवेयर के अंदर ये देखिए, ये हमारी सिम जैकेट है और यहाँ पे देखिए एक हमारा स्विच लगा हुआ है, यहाँ पे ये हमारा डिटेक्ट स्विच है। ठीक है, सिम स्लॉट SD कार्ड ये हमारा डिटेक्ट स्विच है, जैसे ये है यहाँ पे मैंने बनाया। ठीक है जी, और सिम डिटेक्ट जैसे ही आप इसको देखेंगे लॉजिक लो में भी आते हैं, हाई में भी आते हैं। ठीक है, ये कनेक्ट भी होते हैं और डिसकनेक्ट भी होते हैं, लॉजिक लो लॉजिक हाई दोनों में आते हैं। और जैसे ही आप सिम सेलेक्ट कर सिम इसके अंदर इंसर्ट करते हैं स्लॉट के साथ, देखिए अच्छा एक और चीज़ है, जैसे आप सिम ट्रे इंसर्ट करते हैं तो उसके अंदर सिम नहीं होती, तो सिम डिटेक्ट नहीं होती। अर्थात कि ये स्विच जो है हाई भी हो जाता है, लो भी हो जाता है जैसे आप सिम इंसर्ट करते हैं। देखिए, जब तक आप सिम इसके अंदर सिम ट्रे पर सिम नहीं होगी और आप इसको सिम ट्रे के अंदर लगा के आप इसको इंसर्ट नहीं करेंगे तो तब तक देखिए ये हमारी सिम जैकेट काम नहीं करती। अब ये देखें, यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए कोई भी ऐसी हो ना ख़राब, तो सबसे पहले हम इसको वोल्टेज भी चेक करते हैं और इसकी रीडिंग भी लेते हैं। रीडिंग हम कैसे लेते हैं, मल्टीमीटर से ग्राम रीडिंग हम लेते हैं उसकी। ठीक है जी, और ये देखिए ये हमारे वोल्टेज है, देखिए हर चीज़ को चलने के लिए वोल्टेज चाहिए। और ये देखें, ये जो वोल्टेज हमारे पावर IC से आते हैं। ठीक है, पावर IC से सिम 1 पे भी सिम 2 पे भी ये हमारे वोल्टेज तब आएंगे जब सिम इंसर्ट होगी। जब सिम हमारी इंसर्ट होगी तो तब वोल्टेज आएगा, अगर सिम इंसर्ट नहीं होगी तो देखिए वोल्टेज नहीं मिलेगी हमारे। ठीक है ना। और वैसे आप अगर इसको चेक करें सेट आपका ऑन है और वोल्टेज चेक करना चाहें तो देखिए वोल्टेज नहीं है। उसके बाद आ जाइए ये पिन आउट की तरफ। देखिए 6 पिन की वाली जो सिम जैकेट होती है, इसमें देखिए आप ये पहला ऐसा हमारा ग्राउंड होता है और अगर आप इसकी रीडिंग ले लें तो देखिए 0.00 रीडिंग है इसकी। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो हमारी पिन है जैसे ये है, दूसरे नंबर की पिन अगर आप देखेंगे तो ये आपको OIL मिलेगी। OIL का क्या मतलब होता है, नॉट कनेक्शन। मल्टीमीटर पर आपको OIL शो होगा और ये नॉट कनेक्शन होती है, इसके यहाँ आपको रीडिंग आएगी। अब देखिए बास मॉडल के अंदर यहाँ पर रीडिंग भी आती है, ये हमारे प्रोग्रामिंग के लिए होते हैं। ये जो हमारा जो है ना PP प्रोग्राम होता है, सिम को प्रोग्रामिंग करने के लिए ये होती है। वैसे बास मॉडल में इसकी हमने रीडिंग भी देखी है, लेकिन आजकल किसी शर्ट के अंदर रीडिंग नहीं आती। ये कीपैड फोनों के अंदर आपको कीपैड फोन नहीं होते, उनके अंदर आपको रीडिंग मिलती है। तो ये देखिए, उसके बाद आगे डाटा। ठीक है, जो भी हमारी चीज़ डिजिटल होगी, कोई भी चाहे हम देखिए 2 किस्म हमारे IC होते हैं। ठीक है, ये भी एक छोटा मिनी IC है हमारा, जो सिम हमारी जो सिम है ये भी छोटा एक IC ही है, रीड डाटा IC है। देखिए इसमें डाटा भी होता है और डाटा रीड भी होता है और राइट भी होता है। आप उसमें देखिए आप मैसेज सेव कर लेते हैं, ठीक है, कॉन्टैक्ट से आप सेव कर लेते हैं। ये भी छोटा एक IC ही है। और देखें जो भी हमारा वो डिजिटल चीज़ होगी ना उसके अंदर डाटा ब्लॉक लाजमी होगा। हाँ, हमारे ये जो सेलफोन के अंदर IC लगे हैं या तो नॉर्मल होते हैं जिनके अंदर इनेबल होता है, इनेबल का सिग्नल आता है, हमारे CPU से सिग्नल आता है इनेबल का, और फिर वो वर्किंग करते हैं। दूसरा होता है कि I2C प्रोटोकॉल, डाटा और क्लॉक। जो डाटा क्लॉक होता है ये हमारा CPU उसके साथ कम्युनिकेशन करता है। तो इसके अंदर भी पूरे डिजिटल है, इसके अंदर भी हमारा डाटा भी और क्लॉक भी है, दोनों चीज़ें हैं। और ये जो चीज़ें हैं ये सारी हमारी CPU से आती हैं। वाया जैसे 10 ओम की रजिस्टर के बाद सेटों के अंदर ये 0 ओम की रजिस्टर भी होती है। ठीक है, और यहाँ पे ये देखिए डाटा की लाइन है, ये हमारी इसके अंदर आ रही है और क्लॉक की लाइन भी हमारी इसके अंदर आ रही है। और देखिए रीसेट की लाइन भी है। रीसेट का क्या फीचर होता है, देखिए रीसेट का फीचर ये होता है कि काम करने के बाद सिस्टम उसको अपनी डिफ़ॉल्ट पोजीशन में ले जाता है, फ़ौरन रीसेट कर देता है। जैसे आप काम किया फ़ौरन इसको रेस करके आप उसकी डिफ़ॉल्ट पोजीशन में जाए। तो जितनी भी हमारी डिजिटल चीज़ें होती हैं 2 लाइनें उसके अंदर लाजमी होगी। ये 2 लाइनें हमारी इंटरप्ट की लाइन और हमारी रीसेट की लाइन, ये आपको हर जगह पे आती है। हमारे देखें टच में भी ये मिलेगी, हमारे LCDs के अंदर भी मिलेगी। ठीक है, डिफ़ॉल्ट पोजीशन फ़ौरन उसको अपनी पोजीशन में आती है। इसी तरह हमारे सिम के अंदर भी है।
और देखें रीसेट की लाइन और जैसे क्लॉक की लाइन ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है सिम 1 है, सिम 1 के ट्रैक है और डेटा क्लॉक और रीसेट की लाइन। फिर उसके बाद आ गया ये सिम 2 है और देखो वोल्टेज है और वोल्टेज हमारे इस पावर ऐसे चल रहा है। अच्छा देखिए इसमें से एक भी अगर ट्रैक आपका डैमेज है तो वोल्टेज नहीं बनेगी, पावर ऐसे से वोल्टेज नहीं आएगी। और अगर आपका ये डिटेक्ट भी नहीं हो रहा है, डिटेक्ट भी नहीं हुआ तो देखें तभी हमारे वोल्टेज नहीं बनते हैं। इसलिए हम चेक करते हैं कि देखें कि हमारा जो जैसे ये अच्छा तो नहीं हमारा मास्टर लेवल के अंदर है, लेकिन आप इसलिए करवा रहे हैं ताकि आपको इसकी समझ आ जाए, ठीक है। और रीसेट की लाइन, क्लॉक की लाइन और डाटा की लाइन, इनमें से एक भी अगर हमारा डैमेज है, वाटर डैमेज से हो जाए, गिरने से हो जाए, किसी भी वजह से हो जाए तो देखिए ये हमारे सिर्फ को वोल्टेज नहीं बनेगा, ये इंसर्ट नहीं जाएगी। तो इसको हम कैसे डायग्नोस करेंगे? मल्टीमीटर के साथ। मल्टीमीटर पर ग्राउंड रीडिंग लेंगे, ग्राउंड रीडिंग भी कौन सी हम लेंगे? फॉरवर्ड रीडिंग प्लस जो वायर है जो हमारी पावर है ग्राउंड को रखेंगे और ब्लैक ड्रॉप जो हमने इन सब पे लेंगे और ये रीडिंग लेंगे। देखिए रीडिंग मैंने ली, ये तकरीबन इसी मिलती जुलती है, थोड़ी सी कम या ज़्यादा भी हो सकती है। और ये वाली हमारी रीडिंग आती है, ये सब की आएंगी। और सिम बोर्ड की लाइन में भी आती है। अक्सर क्या होता है वाटर डैमेज होने की वजह से, लेकिन अगर तो सिम आपने ज़बरदस्ती किसी कस्टमर निकाल ली है तो देखिए ट्रैक डैमेज हो जाते हैं। अच्छा इसको काटने का तरीका भी मैं आपको बताऊँगा। तो देखिए ये ट्रैक हमारे डैमेज हो जाते हैं, निकल जाते हैं, ज़बरदस्ती फोर्स की तो निकाला तो देखिए ट्रैक डैमेज हो गए। फिर अब ये पूरी सिम जैकेट चेंज करनी पड़ती है, ठीक है। और बात का ऐसा होता है कि हमारा अगर बॉडी डैमेज सेट हो गया तो ये कंपोनेंट निकल जाते हैं, ये कंपोनेंट निकल जाते हैं। फर्स्ट के लिए अगर ये हमारा ये डाटा का निकल गया, यहाँ से रजिस्टर निकल गई तो देखिए यहाँ पे रीडिंग नहीं आएगी डाटा तो हमारे से नहीं चलेगी। सबसे पहले हमने क्या करना है, इन पॉइंट्स की सबकी हम रीडिंग ले लेंगे, ठीक है जी। और वोल्टेज वाले तब आएंगे जब सिम इंसर्ट करके ऑन करेंगे और तब हमारे वोल्टेज आएंगे, ठीक है जी। और ये हमारी कीपैड फोन की है, सिम 1 में इसके अंदर हमारे 2.8 वोल्ट होता है, ठीक है। जो हमारी डिजिटल सिम्स होती हैं उनके ऊपर आपको 1.8 वोल्ट मिलेंगे, जो एनालॉग होंगे उनके अंदर 2.8 वोल्ट मिलता है, ठीक है जी। और ये वाला हमारा है। अब ये देखिए हम इसे निकालने की लगता है, देखिए कितनी बड़ी सिम जैकेट है। अब ये देखिए फर्स्ट टाइम आपका फॉल्ट आ गया, ये सिम जैकेट हम चेंज करेंगे तो कैसे करेंगे? इसमें ये छोटा सा मदरबोर्ड है और अगर हम हार्डवेयर से इसको निकालेंगे ना, हार्डवेयर से इसको हम नहीं निकालते हैं तो देखिए हमारी प्रोसेसर भी हीट हो जाएगी, हमारी यूनिट हीट हो जाएगा, हमारे साथ डेड हो जाएगा। तो हम इसको कटिंग कर लेते हैं। कटिंग हम कैसे करते हैं कि यहाँ से हम इसको कटिंग करते हैं ग्राइंडर के साथ। देखिए हमारे पास ग्राइंडर भी पड़ी हुई है, छोटी वाली है, ये देखिए मिनी ग्राइंडर है। मिनी ग्राइंडर के साथ फिर इसको इस तरह करके कटिंग कर लेते हैं सारी, इस तरह करके कटिंग करके इस शील्ड को बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकाल के फिर नीचे वाले पॉइंट दूसरी सिम जैकेट ले लेते हैं। लेकिन जब हम निकालेंगे किसी मदरबोर्ड से, जो स्क्रैप बोर्ड होगा, खराब बोर्ड होगा, तो हम इस तरफ से निकाल लेंगे, नीचे से हिट देंगे और इसको ईजीली निकाल लेंगे। जो हमारे ख़राब सेट होंगे ईजीली इसी तरह निकालेंगे। लेकिन अगर आपका सेट ऑन है, उसकी आपने चेंज करनी है तो फिर आपने उसको कटिंग करके निकालना है, क्योंकि पूरा मदरबोर्ड हीट करेंगे, हमारा पूरा का पूरा सेट ही डेड हो जाएगा। देखिए वो फिर देखें कस्टमर, फिर जैसे हमारे कस्टमर ऐसे हैं तो देखिए अगर आप किसी को सेट देते हैं, अगर वो सेट आपका ख़राब कर देगा तो देखिए फिर आप बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो कस्टमर हमारे पास सेट आया ठीक करवाने के लिए, ना कि इसको ख़राब करवाने के लिए। तो देखिए हमारी पूरी कोशिश होती है हम अपनी पूरी स्किल्स के साथ उसको रिपेयर करें, तो फिर इसलिए फिर हम इसको कटिंग कर लेते हैं और लगाते हैं हम सोल्डिंग आयरन के साथ हैं, इसको लगाते हैं सोल्डिंग आयरन, ठीक है जी। और ये फिर उसको रिपेयर करके वन बाय वन करके इनकी रीडिंग लेकर तो फिर हम उसको लगा देते हैं, ठीक है जी। तो आज हमारे ये इसका ये टॉपिक है और इसके रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है ये कटिंग करके निकालिए, उसके बाद दोबारा हम सोल्डिंग आयरन इसी तरह गिरेगा। देखिए सबसे पहले तो मुझे पिन इसकी रिपेयर कर लेंगे, इनके आप रीडिंग ले लेंगे आप, ठीक है। इन सब पे आप रीडिंग लेंगे। रीडिंग कैसे लेंगे? लेकिन प्रॉब आपकी इसके अंदर जाएगी नहीं, ठीक है। ब्लेड के साथ बंद करके हम इसकी रीडिंग लेंगे। अगर फिर सबकी रीडिंग आ रही है तो देखिए हम इसको छेड़ेंगे नहीं, जब रीडिंग आ रही है ठीक है ओके, फिर आगे चलेंगे ना। फिर हम इसके नज़दीक ही कपड़ा लग जाते हैं, जैसे ये हमारी रजिस्टर लगी होती है सिम जैकेट के साथ, हम डायग्राम में हम देखेंगे। ये देखिए छोटी छोटी रजिस्टर लगी होती हैं और इस तरह की ये देखिए लगी हुई है, ये इसके अंदर जा रही है, देखिए बैग इसके अंदर जा रहे हैं ना, ये इन्हीं की है।
ये ट्रैक इनके अंदर जा रही है, ये रजिस्टर उन्हीं की हैं। और अगर फर्ज करें आपसे काम करते हुए ये निकल जाती हैं और ये देखिए निकल जाती हैं तो फिर भी हमारी इन्फेक्शन नहीं आती। और बेशुमार देखिए हमारे पास जो टेक्नीशियन शर्ट लेके आते हैं ना, शर्ट उन्होंने बिल्कुल फारिग किया होता है, फॉल्ट कुछ होता हो रहा है, शर्ट डेड करके कस्टमर को पकड़ा देते हैं, तो कस्टमर ज़्यादा परेशान होता है और उसका डेड ही शर्ट ही सब्सक्राइब हो जाता है। तो देखिए अगर आपके पास इस लेवल का अगर वो है नॉलेज है तो देखिए आप 100% सही करेंगे, ठीक है ना। और अब आप ऐसा करें कि अच्छा लगाएंगे हम कैसे, देखिए ये देखिए शोल्डिंग है यहाँ पर, आप देख रहे हैं इसकी जैकेट के साथ ही इनकी शोल्डिंग होगी। देखिए शोल्डिंग है ना, ये देखिए आप इनके हम शोल्ड लगाएंगे, उतारेंगे हम कटिंग करके सारी को शोल्डिंग हम यहाँ पे लगा देंगे। यहाँ पे 3-4 देखिए 3 पॉइंट इधर है, आपको मैं बताता हूँ। अब ये देखिए 1 पॉइंट इसका इधर है, 1 है, 2 है और ये देखिए यहाँ पे 3 है और यहाँ पे 4 है, 5 लगेगा। ये देखिए 5 को शोल्डर आ रहा है, शोल्डर कंपनी ने शोल्डर लगाया हुआ है 217 का या इससे भी ज़्यादा लगाया होगा, हम लगाएंगे 193 जो जल्दी मैरिट हो जाएगा। 217 का लगाएंगे, टाइम लगेगा और आयरन हीट भी हमें बढ़ानी पड़ेगी, तो इसलिए हम जो हमारा 183 है ये शोल्डर हमारा 183 होता है। अच्छी क्वालिटी का शोल्डर यूज़ करें, महंगा करें लेकिन टॉप क्वालिटी, ये सैनिक कंपनी का शोल्डर है, टॉप ब्रांड है, ये अच्छा शोल्डर है। और इसी से हम बाद में शोल्डिंग गार्ड में लगाते थे, क्यों तो देखिए हमने सिम जैकेट लगाते हुए या उतारते हुए अपना सेट नहीं हमें डेड करना किसी भी कंडीशन के अंदर। फर्स्ट करें आपसे सिम जैकेट का ये मामला नहीं क्लियर होता तो आप कस्टमर को कैसे दे सकते हैं, बट ये नहीं क्लियर हो रहा लेकर अगर आप उसको सेट डेड करके पकड़ाएंगे तो वो डेड नहीं लेके जाएगा, आपको लड़ाई हो जाती है, लेके जाते हैं मेरा सेट डेड किया, बड़े बड़े मसले सेट खड़े होते हैं। तो जब भी आपने देखें कोशिश करें कि चीज़ों को अच्छे तरीके से इसी जगह फेयर करें, इंशाल्लाह 100% होती है, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है कि देखिए आप इसको नोट कर लें, इसके अलावा तो क्वेश्चन आने पूछा क्वेश्चन लाजमी किया करें, आप पूछा करें क्वेश्चन, हर क्वेश्चन कोई भी आपके माइंड में आ जाए कि लेक्चर के दौरान क्वेश्चन पूछा